हेलो गाइस, आप लोगों ने कभी ना कभी तो ऐसा सोचा होगा कि एरोप्लेन में लेडी स्टाफ का ही क्यों इस्तेमाल करा जाता है। तो चलिए जानते हैं। हम सबको पता है कि एरोप्लेन को उड़ने के लिए फ्यूल चाहिए होता है और एरोप्लेन को एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए कितना फ्यूल लगेगा ये उसके वेट पे डिपेंड करता है। अगर एरोप्लेन का वेट ज़्यादा होता है तो उसका फ्यूल भी ज़्यादा लगता है, जिसकी वजह से एयरलाइंस को ज़्यादा खर्चा उठाना पड़ता है। वो लोग अब इसी वजह से लेडी स्टाफ का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि आदमी के मुकाबले लेडी का वेट काफ़ी कम होता है। इसी वजह से वो लोग लेडी स्टाफ का इस्तेमाल करते हैं ताकि उनके फ्यूल की बचत हो सके। आई होप आपको ये वाला फैक्ट जान के अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू सो मच।